तो इसके लिए हम बनाने वाले हैं शानदार किचन। यहाँ पर ये जगह बची है, इसको हटाएंगे। यहाँ पर हम पार्टीशन दे करके अलमारी देंगे बढ़िया वाली। ये इसमें छोटे छोटे इसके डिब्बे रखे जा सकते हैं। नीचे जगह बची है, उसमें भी हम छोटे टूल लगाएंगे जिसमें उसके सामान रखा जाएगा। इधर की साइड में ऑयल का सामान रखा जाएगा। इधर हम इस सब को हटा करके यहाँ पर बड़े वाले बॉक्स लगाएंगे जिसमें इसके बासन वगैरह रखे जाएंगे, प्लेट वगैरह। इधर की साइड में इन दोनों को हटाएंगे और यहाँ पर एक त्रिकोण वाला देंगे। यहाँ पर हम इनके लिए सामान रख देंगे और यहाँ पर फर्नीचर लगा देंगे, ऊपर टाइल। यहाँ पर ये सब्जी काट सकेगा बैठ करके आराम से। और यहाँ पर हम छोटी सी जगह देंगे जिसमें इसका छोटा मोटा सामान रखा जाएगा। इधर इसको हटा करके हम शावर लगाएंगे बड़ा वाला। यहाँ पर इसके बासन मच जाएंगे। इधर गर्म पानी के नीचे हम इसके लिए टांगने के लिए लगाएंगे हैंगर। तो आप देख सकते हो किस प्रकार की किचन बन चुकी है।